دی خیر ہو، ہر طرف اسلام کا بول والا میرے ملک، تو غفور رحیم ہے، سب کی خطائیں معاف فرما، اپنے محبوب کا نام لینے والوں کو فتح عطا فرما میرے آقا، والدین کو اولاد کا دکھ نہ دینا میرے مالک، سب کو اپنی امان میں رکھنا، آمین۔ ہمت کر فیضا، ہمت کر، دیکھ اگر تو ہمت ہار گئی نا تو یہ لوگ ہمیں قتل کر دیں گے، قتل کر دیں گے ہمیں۔ سجاول، اب میرے جسم میں جان ہی نہیں۔ فیضا، ہمیں ہمیں بس تھوڑی دور، تو ہمت کر، شاباشی، ہمت کر۔ سجاول، اگر میرے بھراؤں کو پتہ لگ گیا کہ میں تمہارے ساتھ، پھر بھی موت۔ اب کیا ہوگا سجاول؟ بس تو ہمت رکھا، شاباشی، ہمت رکھا۔ آجا آجا فیضا، آجا آجا فیضا۔ اب میرے جسم میں جانے والے، thank you.
सजावल, मेरे को लगता है चारों पासे मौत खड़ी है। देख फैजा, ये सब कुछ तेरी बेवकूफी की वजह से हुआ है। जब दो प्यार करने वाले कोई वादा करते हैं ना, तो फिर अपनी जुबान पर कायम रहते हैं। अगर एक दूजे के साथ जी नहीं सकते तो एक दूजे के साथ मर तो सकते हैं ना, पर तू तो मरने वाली है। सुजावल, तुमसे प्यार अपनी जगह, पर भिरावों की गैरत ने मेरे पैर जकड़ लिए हैं। मैं को यूं लगा मैं अपने घर या गांव की हद पार नहीं कर रही, बल्कि अपने जान भिराओं की लाशें पार कर रही हूँ। बस ये ख्याल जेन में आते ही हिम्मत जवाब देगी। फैजा, जिस दिन मैं अपनी हिम्मत हार गया ना, तो उस दिन समझ लेना कि अपने रास्ते जुदा। ना सजावल, ना ऐसा ना। मैं तेको बहुत प्यार करती हूँ। तेरा बड़ा बड़ा साजू है ना, वो हमारी मोहब्बत में नफरत की सबसे बड़ी कंध है। और अगर मैं चाहूँ ना, तो इस नफरत की कंध को चूर चूर कर दूँ। ना सजावल, ना ऐसा कभी सोचना भी ना। साजू लाला जैसा भी है तो मेरा बिरा, मेरे सिर की चादर, और ये चादर मेरी हयात। तो फिर क्या अपनी हयात इसे? क्यों मैं को तेरा रिश्ता क्यों नहीं देता? दो बारी मेरा बाबा अपनी पूरी बरादरी लेकर तेरे घर तेरा रिश्ता मंगन गया, पर हर मर्तबा साजू ने कोई बहाना बनाकर टाल दिया। क्यों? क्या है भाई मेरे में? सारी बुराई है मेरे में। बोल, बोलती नहीं। देख फैजा, मैं और क्या कर सकता हूँ? अगर तेरे में हिम्मत है ना, तो अपने भरावा से बात कर ले। देख, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा, कुछ नहीं बिगड़ा। हाँ फैजा, मेरे साथ भाग चल, भाग चल मेरे साथ। फैजा, फैजा, सोचती क्या है? फैसला तय को करना है, और हमारे पास वक्त बहुत कम है। पिस्तौल की सारी गोलियां तेरी खोपड़ी उतार दूं, पर सोचता हूं कि तेरी मौत से भी मेरी भेड़ फैजा की बदनामी होगी। इस मुलाकात को ख्वाब समझ के भूल जा सजावल, और आज के बाद फैजा को मिलने की कोशिश न करना। साजू की यारी के नाते से तो मेरा दिल कहता है कि तेरा भेजा उड़ा दूं, पर अकबर खान से ये सब के तुझे माफी दे रहा हूं। जा सजावल, जा तलवन, कहीं ऐसा ना हो कि यारी का खून मेरी आंखें में उतर आया और मैं तेरी मौत क्या कर दू। जा सजावल, जा।
سمجھا جائے گا کہ سکن ہاں میری خود سمجھ نہیں ہے کبھی کبھی میں ہنسنے لگتا ہوں اور کبھی میرا خون کھولنے لگتا ایسا کبھی سوچنا بھی مت میرے پیرنٹس اس پر کبھی راضی نہیں ہوں تم جانتے ہو میرے پیرنٹس ایک بہت بڑی منٹا ہے ناشتے کے مارے اور وہ چاہتے ہیں کہ میں ان کے سس کو مسیح ویسے بھی وہ مجھے کسی چھوٹے موٹے فیوڈل آؤٹ لک والے ہسبینڈ کے پلے باندھنا کبھی پسند نہیں باقی اگر اس تصویر کو پہلے کسی نے نہ دیکھا ہو تو دھیمی روشنی میں زیادہ روشنی میں بھی ہم دونوں ایک ہی ہم دونوں میں پیار اور محبت کا رشتہ ہی ایسا ہے سسی کو ملن گئی ہے بڑی آون والی ہوسی خیر ہے میٹے پیک کے گئی ہے کسی شریک کے گھر نہیں گئی کیا بات ہے تو اتنی گھبرائی ہوئی کیوں ہے میں تو تیڈی اس کلاڑی سے بہت ڈر لگتا ہے ساجو کملے اس سے ڈرنے کی کیا بات مرد دا زیور ہے ہاں چنگا زیور ہے جو کئی دا خون کر دے وے کس طرح کی باتیں کریں گے کیا بات ہے کچھ لکا رہی ہے مجھ سے تے تو لکا کے میں کو مرنا ہے کیا جانتی ہے کہ جھوٹ سے چڑ ہے میرے کو ویسا کتھا گئی تھی میں تیرے کو پوچھ رہا ہوں کتھا گئی تھی میں تیرے کو دسایا ہے نا بیٹے گھر گئی ہے کو کوئی بار کہا ہے کہ اب وہ تیرا گھر نہیں ہے یہ تیرا گھر بھول جاؤ اسے کیسے بھول جاؤں اس گھر کو جتھا میں جمی جتھا میرا چاچا ہے جتھا میری بہن سسی ہے جتھا میرا بھیرا ہے سجاول زہر لگتا ہے تیرا بھیرا مجھے کیوں زہر لگتا ہے جی میں تیرے واسطے راجو ہے نا میرے واسطے میرا بھیرا سجاول ہے تیری نفرت میں جی دل تو بھیرا دا پیار نہیں کٹ سکتی میرے وش میں ہو تو اسے اس گاؤں سے نکال دو بے حس بے زمیرہ اکبر خان آ جم جا شکار کو پتا چل گیا کہ آج اکبر خان شکار پہ نکلا ہوا میرے ڈر سے بالکل غائب ہو گیا
खान साहिब ताड़ी दहशत इतनी है कि बंदे तो क्या जानवर भी खौफ खा जाते हैं। जी मैं ये फरमाइश करूं कि शिकार को मेरी बंदूक के सामने लाकर खड़ा कर दूं तो फिर। खान साहिब अगर शिकार न लभा तो सुल्तान अपनी जान पेश कर देगा सही। वाह सुल्तान वाह, सुना सुल्तान की बातें। जी सर, सुल्तान वफादार भी है और जान निसार भी। बोला जी कहाँ सही, शिकार तो नहीं मिल रहा, जरा झुमरी ही डालो। हाँ जी कहाँ सही, बस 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 मजा नहीं करते बस। हाँ जी तो आपको पता है ना, तो आपको नहीं पता, मेरे को नहीं पता, बल्कि को पता है, ये पता ही कौन। फैजा क्या है? घर जाई तो रात मेरी जान बचा के मेरे पे एहसान किया है। देख फैजा पुत्र, जब मैं यहीं घर आई हूं तू तेरा जो बहुत छोटे आवे, मैंने तुम दोनों को मां बनकर पाला है, यही वास्ते मैं तुम्हारी हर दुख सुख को जान दिया। भरजाई मैं सजावल की बातों में आके उसके साथ भाग के जा रही थी। फैसला तू क्या आधी पाई है, ये फैसला करें देते को रति बराबर भी ख्याल नहीं आया। इस बस्ती का बाइज्जत गैरतमंद रखवाला है तो शरीकों के लिए भी लड़ पड़ता है, दुश्मन भी तेरे भरा पर फख्र करते हैं। अरे तू हेड़ होके उसको जीते जी मारने लगी थी, शर्म कर फैजा, शर्म कर, शर्म कर तू। भरजाई मैं को माफ कर, भरजाई मैं को माफ करे, भरजाई मैं कबूल जरूर हुई है पर मैं भटकी नहीं। एक बात सुन ले फैजा, बेटा फेरा सजावल को पसंद नहीं करिंदा, ही वास्ते ये रिश्ता नहीं थी सकता। भूलवन सजावल को भूलवन। भला देखा मैं कैसी लग रही हूँ? बहुत सोनी खान साहबी साहबा, बहुत सोनी लग रही है। भला आपका कोई मुकाबला कर सकती है? जब खान साहब आए ना तो मुझे फौरन बताना, आप बिल्कुल बेफिक्र हो जाए खानसादी साहबा, वो छोटी खानसादी को खबरदार, जो उसको मेरे सामने खानसादी कहा तो डैन, न जात पात का पता न अगले पिछले का पता, पता नहीं कहाँ से उठा ले उस त्रुट मोई को। गलती थी गई है, माफ कर दे। चल ठीक है ठीक है, अब मेरा मुंह क्या देख रही है, चल उठ बाहर जा चल। अच्छा अच्छा खानसादी साहबा। ना ये डैन क्या समझती है ये मेरा मुकाबला करेगी खानजादी आलिया का, मैं तो इसका दिमाग घुमा के रख दूंगी।
फिरकी की तरह। बेगम साहब तू इतना क्या था? आज आप बाहर कैसे तशरीफ लाई हैं? ये कहकर आप मुझ पर तंज कर रहे हैं? नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, सिर्फ तुमको ये एहसास दिला रहे हैं कि इस तरह से बाहर आना कुछ ठीक नहीं है। आपकी बड़ी बेगम साहिबा खानजादी की जिद में बाहर कदम रखना पड़ा। ओहो, वो बेचारी, उसको क्या पता, वो तो इसी तरह से बोलती रहती है, उसकी बातों का बुरा मत मनाए। तौबा तौबा, इस तरह के तंज करती है कि बस बस बस, गुस्सा ठीक नहीं, तुम्हारे चेहरे पे गुस्सा अच्छा नहीं लगता। हाँ ये हुई ना बात, मुस्कुराहट अच्छी लगती है, आओ। चलो, तुम मुझे देख के मुस्काई क्यों है? देखा देखा अकबर खान किस तरह बात करती है ये। अच्छा अकबर खान, मैं बुलाऊं तो खान सही और तू बुलाए तो अकबर खान, वार तेरी जुर्रत त्रट मई। आलिया, क्या कहा है इस विचारी ने जो तुम इतना नाराज हो रही हो उसके ऊपर? विचारी, कितना ख्याल है अपनी लाडड़ी का। अकबर खान, इसे रोको वरना बहुत बुरा होगा। अरे इससे बुरा और क्या होगा, तू पहाज बनकर मुझ पर आ गई और क्या बुरा होगा। ये जो तू मुस्का मुस्का के तंद दिखाती है ना अपने, तेरे बत्री तंद भान दूंगी। आलिया चुप कर, तू हद से ज्यादा बढ़ गई है। आपने इस त्रुट मुई को खुश करने के लिए मुझे कह दिया चुप कर, वो भी खान जा दी आलिया को कहा। इसमें आपका कसूर नहीं है, आप पर काला जादू हुआ है, ये तवीज करती है, तवीज करती है ये। मुझे क्या जरूरत है जादू करने की, ये तो वैसे ही मेरे हाथ में है। ऐसे ही तेरे हाथ में नहीं आए खान साईं, तूने काला जादू किया है जादूगरनी। मैं तेरे काले इल्म का तोड़ ढूंढ कर लाऊंगी, मैं तुझे जलाकर राख कर दूंगी, स्वा स्वा कर दूंगी तुझको, भस्म कर दूंगी तुझको। बस ऐसे ही वहम में फंसी रहना और जल्दी कुड़ती रहना। आप देख रहे हैं ना कैसी बातें कर रही है, आप तो बस चुप बैठे हैं। बस करो बस, खुदा दनाए बस करो। बहुत देर से तुम दोनों की भा भा सुन रहा हूँ, किसी को कोई जवाब नहीं, बस बोले चली जा रही है, बोले चली जा रही है। इसे तो चंगा है कि मैं डेरे पे पड़ा रहा हूँ दिन रात। खुश हो जा डाई, अब तू खुश हो जा, चले गए अकबर खान। अरे मैं क्यों खुश हूँ, तू सर जल कोढ़ मर, चलती है मेरी जूती। अब तू मुझे जूती सुनवाएगी, तू सुनवाएगी मुझे जूती। वाह भागी लड़ाई ते मालिक बन बैठी, बड़ी शोधी। मुझे क्या शोधी, खबरदार तो मुझे शोधी कह दो, वरना मैं कोई चीज उठाकर तुम्हारे सर पर दे मारूंगी। मुझे मारेगी तू, मारेगी मुझे खानजादी आलिया को तू मारेगी। मार मार मुझे, मार ले ले मार ले मार मार मुझे, कोई चीज उठा के दू तुझे, ले ये पकड़ भारी है, मार मुझे, मार मारती क्यों नहीं, मार मार मुझे मार। अब मुझे क्या जरूरत है मारने की, पागल तो तू हो ही गई है। मैं पागल हूँ, इसने मुझे क्या कहा है, मैं पागल हूँ। अरे बस सही जी खानजादी साहबा, मैं पागल हूँ। नहीं खानजादी साहबा, आप हिम्मत करें, हौसला करें। चल दफाती, मुझे कहती है मैं पागल हूँ, मैं अब इसका खुद बस्त बंद करूंगी। बंदोबस्त
और कैसा बंदोबस्त, मैं समझा नहीं। बाबा एक तेता को गल समझ नहीं आंदी। मैं चाहना कि आखिरी बारी कोशिश करके देख ले, शायद साजू मान जाए। ओए कमला, ओए तेको पता तो है साजू के गुस्से और जिद का, वो एक दफा जो फैसला कर ले वो उस पे कायम भी रहता है। क्या ऐसा सुखा बहन का वट्टा नहीं मान सकते? खबरदार सजावल, आज ये वट्टे सट्टे की गाल की थी वल्ला करी बेवकूफ। वही वट्टे सट्टे की रिश्तेदारियां और शादियां एक नहीं कामयाब नहीं रहती, करें ना करें कोई ना कोई मसला जरूर पैदा होता है। मेरी धी सुखा उस घर में खुश है, वो मैं क्यों कोई झेड़ा झगड़ा उसके लिए कोई मसला पैदा करूं ना। ए नथी सी बाबा, बाबा मैं फैजा को बहुत जानना, उसके बगैर रह नहीं सकता। जे साजू ने रिश्ते की हां ना की ना, तो वल मैं को कोई और कदम उठाना पड़ेगा। ना हो पुत्र, गुस्सा हराम है, गुस्से चाहते कोई गलत फैसला, कोई अजा फैसला ना करी कि सारी जिंदगी जिल्लत ते शर्मिंदगी का बायस बने। सारी एक धी बई भी है जिसकी अभी शादी करनी है। सस्सी, ओ सस्सी,
जब जिंदगी हो जाए कुछ सा। फूड मैगनी से काम ले, सिर्फ नए लक्स वाइट में है बादाम की नुमाया खूबियाँ, जो आपकी जिल्द को दे नर्म मुलायम और शगुफ्ता एहसास। सुनो तुमने, लड़के वाले आ रहे हैं। अरे ये क्या है? हाँ जी हाँ, अब सिर्फ ₹5 में ले आइए फेयर एंड लवली का नया साशे और पाइए असली दिखा। दिन ब दिन निखरती जा रही हो, प्यार है या फेयर एंड लवली का नया साशे। सेहतमंद जिस्म के लिए प्रोटीन खाओ, सेहतमंद बालों के लिए प्रोटीन से नहाओ। लाइफ बॉय प्रोटीन शैम्पू, सेहत से भरपूर चमकते बाल। चाचा किन ख्यालों में गुम है? शाकिर तू फिर मजाक उड़ा रहा है। अरे चाचा तू हुक्म कर, मैं तेरे की तो क्या कर सकता हूँ। जब वक्त आएगा तो बोल दू। चाचा तू मेरा यार भी है, तेरे किते तो जान हाजिर है। ससीनी है। अरे चाचा को बोला क्या खबर, पुनल उसी की राह में बैठा है। तू फिर मेरा मजाक उड़ा रहा है। चाचा ये मजाक नहीं है, उनको बोला क्या खबर कि कोई उसका इंतजार कर रहा है। कहो तो मैं बुला लूं। ना शाकिर, इस तरह बुलाने का क्या फायदा, उसके दिल में भी तो तड़प होनी चाहिए। लगता है मेरे प्यार में कोई कमी है, जो ससी तक मेरे दिल की आवाज नहीं पहुंच रही। अरे चाचा वो मेरी खाला है, कहो तो उसे तुम्हारी बात करूं। ओए ना कमलिया, ये गलती कभी ना करना। यही तो डर है कि ससी तेरी खाला है और मैं नहीं चाहता कि भरजाई सुखा को कुछ भी पता चले, नाराज थी जाएगी। छोड़ चाचा, तू भी फारिग है, मजनू की तरह बैठा इंतजार कर रहा है। अरे कमले तेको क्या खबर, और तेको क्या खबर ये मोहब्बत की नहीं जाती, हो जाती है। और जब तक ससी को मेरे प्यार का यकीन नहीं ना होता, मैं इसी तरह उसका इंतजार करता। तो मेरे इंतजार किधर गया? कुछ कहीं ससी, कुछ नहीं, तो अपना काम। इतना ही दिल उदास है तो सुखा बहन को मिला? तू जाती साजू से झगड़ा हो। ले झगड़ा किस बात का? तूने सुखा बहन को मिलना है, इसी बहाने फैसला को भी की नजर देख लेना। ना ससी, मैं कोई झगड़ा नहीं करना चाहता। पता नहीं क्यों साजू को मेरे नाल रह दी गया है। तू गए तो मैं सुखा बहन से बात करूं कि वो साजू बिरा को समझाए। कोई फायदा नहीं, मेरे को पता है मेरी बहन मेरी हिमायत नहीं करती, वो भी उस घर में रह रहे के ना साजू जैसी थी गई है। एक बंदा है
जो साजू भरा को समझा सकता है। वो कौन? लाला सुल्तान। सुल्तान जी, अकबर खान लाला सुल्तान से बात करे ना तो वो साजू को समझा सकता है। दिल तो कहता है कि मैं पिस्तौल की सारी गोलियां तेरी खोपड़ी उतार दूं, पर सोचता हूं कि तेरी मौत से भी मेरी भेड़ फैजा की बदनामी होगी। इस मुलाकात को ख्वाब समझ के भूल जा सजावल, और आज के बाद फैजा को मिलने की कोशिश न करना। साजू की यारी के नाते से तो मेरा दिल कहता है कि तेरा भेजा उड़ा दूं। क्या सोच रहे? सोचता फया के अकबर खान से बात करूं या ना, पर फिर सुल्तान। बरजाई सुखा, तू है बड़े नसीबों वाले, देखो प्यार करने वाला तसवे शाम तोड़े नाल रहे रोटी टुक्कर भी कट्टे ही खावे। हाँ हाँ, ये तो है। सुखा हमारी यारी को नजर ना लगा देना। ना साजू, तो सांडुआ को किसी की नजर नहीं लगती। माशाल्लाह, 3 साल तो हो गए हमारी यारानी को। और मियां तौबा तौबा कर, तौबा तौबा कर, बड़े बड़े बद नजरे पड़े हैं। पर जय सुखा के तो मजे हैं। घर फैजा ने संभाल रखा है, बाहर के काम काज राजू और शाकर ने संभाल रखे है। दुए मियां बीवी कभी किधर फिरते रहते हैं। बरजाई मेरे सोने रब का शुक्र है कि राजू जैसा ताबेदार भरा दिया, शाकर जैसा मेहनती पुत्र। मुझे भला काम करने की क्या जरूरत है? मैं और सुखा तो प्यार भरे गीत गाएंगे, क्यों सुखा? साजू भरा, जरा अपने यार को भी समझा। क्या समझाऊं भरजाई इसे, ये अकबर खान की गुलामी से निकले तो इसको कुछ समझाओ ना। सुल्तान, मैंने तक इसलिए सजवाया है कि तुमसे करनी है एक जरूरी बात। हुक्म खान से। सुल्तान, तेको तो पता है कि मैंने साजी को कई बार मुलाजमत देने की कोशिश की, मगर वो हर बार इनकार करता रहा, अपने आप को बड़ी शय समझता है। मैंने भी सोचा है सुल्तान, उसका सर जरूर झुकाऊंगा और ये काम तुम करोगे सुल्तान, तुम। सही सही खान साहब, ये आप क्या कह रहे हैं? मैं को पता है सुल्तान, साजू तेरा जिगरी यार, मैं भी उसे यारी की मार मारूंगा। मुझे सजावल के लिए साजू की बहन फैजा का रिश्ता चाहिए, अपने कमी से उसकी बहन की शादी करके मैं फैजा को अपनी नौकरानी बनाऊंगा जो मेरी खिदमत करेगी। सुल्तान, मुझे साजू की हां चाहिए बस।